ये देखिए ये यहाँ पर पहुँच चुके हैं हम हरिद्वार, और हरिद्वार में ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, ये है मनसा माता का मंदिर, मनसा देवी का मंदिर है ये। और यहाँ से पहाड़ इतने खूबसूरत लग रहे थे ना, मैं क्या बताऊँ, बहुत ही ज़्यादा। मेरे को इतने टाइम के बाद देखे, मेरे को इतना सुंदर लग रहा था ना। और हमने डिसाइड किया कि हम लोग यहाँ मनसा देवी माता के मंदिर ज़रूर जाएंगे, क्योंकि बहुत खूबसूरत लग रहा था। और जो भी हरिद्वार आए और मनसा देवी के मंदिर ना जाए, ऐसा तो हो नहीं सकता, वहाँ तो जाना बहुत ज़रूरी है।